बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम है आपका नम की दुनिया में। मैं हूं नम जमील। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। हम सब भी बिल्कुल ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। तो जी आज जुनैद घर पर हैं, घर से वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, घर से काम कर रहे हैं, ऑफिस नहीं जा रहे। तो मैंने सोचा आज जो है बिरयानी बनाई जाए। आज बिरयानी बनाती हूँ रात के खाने में। तो आज बिरयानी बनाऊंगी तो मैं आपके साथ बिरयानी की रेसिपी शेयर करूंगी कि मैं किस तरह से बिरयानी बनाती हूँ। बहुत ही इजी मेरा मेथड है, इतना कोई मुश्किल मेरा वो तरीका नहीं है बिरयानी बनाने का। चिकन मैंने धो के रख लिया है। जो सामान मुझे मंगवाना था वो मैंने जुनैद से सामान मंगवा लिया है। तो बाकी जो है साथ साथ मैं आपको दिखाती रहूँगी। आज आपका डिनर, हमारा जो आज का डिनर है वो आपके साथ शेयर करेंगे। जुनैद गए हुए थे जिम से वापस आ गए हैं, शावर ले रहे हैं। तो उसके बाद वो अपना ऑफिस का काम करेंगे। नौफल अंदर खेल रहा है, तो मैं यहाँ पर जी रात के खाने की तैयारी करने लगी हूँ। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। चिकन मैंने पहले ही धो के रख लिया था कि टाइम बच सके, क्योंकि टाइम जो है वो 8 होने वाले हैं। तो फटाफट से रेडी करते हैं अपना। और ये जो है जुनैद अपने लिए जो है वो ग्रिल चिकन खाते हैं। तो मैंने उनको बोला है कि आज आप ग्रिल चिकन मत खाओ, आज मैं घर में खाना बना रही हूँ बिरयानी। तो आज हम बिरयानी इंजॉय करते हैं। साथ में बनाऊँगी जी रायता। रायते में डालेंगे हम लोग मैं डालती हूँ रायते में, ज़्यादा कुछ डालती है। खीरे मैंने मंगवाए हैं, खीरे डालूँगी। मिर्चें बहुत मज़े की मिली हैं, मिर्चें थोड़ी सी डालूँगी। और टमाटर डालेंगे, प्याज डालेंगे, और फिर हम मज़ेदार सा रायता भी बनाएंगे। तो जी चलते हैं, पर स्टार्ट करते हैं। ये देखिए जी, ये मैंने सामान मंगवा लिया है। चिकन मेरे पास 1 kg है। ये मैंने धोकर रख लिया है चिकन। और साथ ये हो गए रायते का सामान, खीरे हो गए, प्याज मेरे पास पड़ा है, और आलू मैंने मंगवाए थे। साथ ही मैंने चावल जो है वो मेरे पास कम थे, चावल मैंने मंगवाए हैं। चावल बहुत अच्छे हैं। वैसे जो मैं लास्ट टाइम चावल लेकर आई थी वो भी इधर ही है, मैं दिखाती हूँ। लास्ट टाइम मैं ये वाला चावल लेकर आई थी, कार्ड अल्टीमेट नेचुरल स्ट्रॉन्गेस्ट बासमती राइस। तो ये भी बहुत अच्छा बना था, बहुत बड़ा ये भी चावल बनता है। तो ये मेरे पास इसकी क्वांटिटी कम थी, तो इसलिए मैंने और मंगा लिया है। और ये जो चावल है अरोमा वर्ल्ड लॉन्गेस्ट बासमती राइस, ये भी बहुत अच्छा चावल बनता है, लम्बा लम्बा बनता है। और मिर्चें हो गई, खीरे हो गए, ये धनिया मैंने मंगा लिया है, और वो स्पाइसेस मैंने निकाल लिए हैं। और ये जो चिकन है जी, ये चिकन धोकर मैं जुनैद के लिए मसाला लगा के फ्रीज़ करूँगी, क्योंकि ये जो है ऑफिस लेके जाते हैं, इनको मैं ग्रिल करके देती हूँ। तो ये साथ बॉइल्ड राइस और चिकन ग्रिल ऑफिस के लिए मैं इनको देती हूँ। तो ये भी मैं दिखाती हूँ कि मैं इसमें क्या क्या मसाले लगाती हूँ। और ये मैंने कढ़ाई रख दी है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जी जुनैद का जो मसाला लगा के रखना है चिकन, वो धो लेते हैं सबसे पहले। तो इनका चिकन धो लूँ। छुरी से इसका पैकेट खोल लेते हैं। अच्छा जी, चिकन मैंने धो लिया है। तो अच्छे तरीके से ब्रेस्ट पीस जुनैद लेकर आते हैं, थाई जो पीस होता है वो नहीं लेकर आते। ब्रेस्ट पीस बड़े बड़े लेकर आते हैं। तो उसमें ना मैं उनका पीस को छोटे छोटे करके, मतलब कि एक ब्रेस्ट पीस का मैं कभी 3 पीस बना लेती हूँ, कभी 2 बना लेती हूँ। तो उस तरह से ना मैं मसाला लगा के उनको फ्रीज़ कर देती हूँ। जो मसाले में मैं क्या डालती हूँ ये मैं आपको दिखाती हूँ। चिली सॉस डाला है मैंने सबसे पहले, उसके बाद मैंने डाला है सोया सॉस। इससे क्या होता है कि फ़्लेवर थोड़ा सा ना अच्छा आ जाता है। तो उसके बाद मैं मसाले डालूँगी। मसाले में क्या है कि मैं अभी मैंने डाल रही हूँ धनिया, खुश्क धनिया डाला है मैंने, नमक डालूँगी, और लाल मिर्चें डालूँगी। और हल्दी मैं लाज़मी डालती हूँ, क्योंकि हल्दी जो है वो गोश्त हो गया, चिकन हो गया, उसके जो जर्म्स होते हैं उनको मारती है। तो हल्दी का इस्तेमाल जो है वो मैं ज़्यादा करती हूँ। ये चीज़ें डालने के बाद मैं इसके बाद डालूँगी, वैसे तो मैं मतलब यूज़ नहीं करती टिक्का मसाला चिकन में, क्योंकि घर के मसाले जो होते हैं वही इतने मज़े के होते हैं कि उसका टेस्ट अच्छा आ जाता है। तो लेकिन जुनैद ने कहा था कि मुझे टिक्का मसाला आप ऐड करना, तो फिर मैं टिक्का मसाला डाल रही हूँ। आप किसी भी ब्रांड का टिक्का मसाला ले लें। तो वो मैं डालूँगी, थोड़ा ही डालूँगी, क्योंकि मैं पहले ही मसाले डाल चुकी हूँ। तो वैसे जब मैं पहले इनको चिकन को मसाला लगाती होती थी, तो अगर घर के मसाले ना मैं लगाऊँ तो मैं पूरा टिक्का पैकेट जो होता है वो मैं सारा ऐड में कर देती थी।
अभी जी मैंने इसमें डालना है टिक्का मसाला मैंने इसमें ऐड कर दिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ लहसुन अदरक का पेस्ट। लहसुन अदरक का पेस्ट मैं डालूँगी इसमें, आप 1.5 चम्मच डाल दें, इससे भी बड़ा अच्छा सा फ्लेवर आता है। मैंने जो है 1 चम्मच भर कर और थोड़ा सा और मतलब कि 1.5 चम्मच ही आप कह लें, टेबल स्पून जो है मैंने डाल दिया है। इससे चिकन में ना बड़ा अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है, चिकन की स्मेल नहीं आती है। और मेरे पास इस टाइम ना सिरका नहीं था, मैं सिरका भी डाल दी हूँ, उससे भी चिकन की स्मेल ना ख़त्म हो जाती है। तो इन सारे मसालों को आप मिक्स कर लें। 2 मसाले मैं भूल चुकी थी, वो मैं अभी दोबारा डालूँगी। इसमें मैं डालती हूँ और काली मिर्चें मैं थोड़ी सी डालती हूँ, वो मैं भी डालूँगी। और साथ में इसमें डालूँगी थोड़ा सा ज़ीरा, ये मैं भी काली मिर्च डाल रही हूँ, मैं डालना भूल गई थी, थोड़ी सी, बहुत ज़्यादा नहीं, बस अच्छा सा ना फ्लेवर आ जाए काली मिर्च का। ये मैंने डाली काली मिर्च इसमें। और साथ ही मैं इसमें डालूँगी ज़ीरा पाउडर भी आप 1 चम्मच आप डाल दें ज़ीरा पाउडर, इसका भी बहुत अच्छा सा ना फ्लेवर आ जाता है। तो ये सारे मसाले आप डालने के बाद अच्छे तरीके से आप मिक्सचर सा बना लें और उसमें गाढ़ा सा वो आपका मिक्सचर बन जाएगा। अगर आपको चाहते हैं कि चिकन आपका और ज़्यादा जूसी बन जाए तो आप इसमें लेमन भी स्क्वीज़ कर दीजिएगा। मेरे पास लेमन नहीं था तो मैंने लेमन नहीं डाला, मैंने थोड़ा सा बस वो जो सोया सॉस था, चिली सॉस था, उसी में मैंने ये मिक्सचर बनाया है। तो इसी में वो ऐसे ना पतला सा बन गया है। तो अब मैं चिकन के पीस करूँगी छोटे, क्योंकि बहुत बड़े बड़े पीस हैं, और फिर मैं चिकन को ये मिक्सचर लगा दूँगी। चिकन को मैंने मसाला लगाकर तो उनको मैंने छोटे-छोटे पैकेट में रख के तो फ्रीज़ कर लिया था। अब आते हैं जी अपनी बिरयानी की तरफ। तो बिरयानी के लिए क्या है कि पहले मैंने चावल बॉयल करने के लिए रख दी हैं। चावल बॉयल करने के लिए पानी मैंने रख दिया है और साथ मैंने चिकन का भी मैंने मिक्सचर जो है वो उसका जो चीज़ें मुझे चाहिए वो भी मैंने रेडी कर दी हैं। प्याज काट ली हैं, चावल मैंने यहाँ पर गीले कर दिए हैं जितने मतलब हमें चाहिए। मैंने बहुत ज़्यादा चावल नहीं भिगोए हैं, तो क्योंकि मैं और जुनैद ही खाने वाले हैं, नौफल बिरयानी पसंद नहीं करता। तो सबसे पहले जी चावल वहाँ पर बॉईल हो रहे हैं, तो अभी मैंने करना है चिकन को मैरिनेट। चिकन मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले मुझे चाहिए है योगर्ट मेरे पास स्वीट एंड क्रीमी वाला था। अब मेरे पास नेचुरल योगर्ट नहीं था तो मैंने फिर वही यूज़ किया है। तो योगर्ट मैंने ले लिया, उसके बाद मैंने इसमें डाला थोड़ा सा काली मिर्चें, थोड़ा सा ज़ीरा, साथ अब भी मैं इसमें डालूँगी बिरयानी मसाला। बिरयानी मसाला मैंने हाफ़ डाला है, हाफ़ मैं बाद में जब चिकन पक रहा होगा तब मैं डालूँगी। नमक मैंने नहीं डाला क्योंकि बिरयानी मसाला में ऑलरेडी जो है वो नमक होता है। ज़ीरा और काली मिर्च और बिरयानी मसाला मैंने डाला है। साथ इसमें मैं डाल दूँगी चिकन को मैं सारा डालकर तो इसको अच्छे तरीके से मिक्स करूँगी। ये हमारा चिकन मैरिनेट हो जाएगा जब तक हमारे चावल बनते हैं इतनी देर में, क्योंकि चावल मैंने इसलिए पहले बॉईल किए हैं कि मैंने चिकन को पहले से मैरिनेट करके नहीं रखा हुआ था, क्योंकि जुनैद जब जिम से वापस आए हैं तो मुझे सारा सामान उन्होंने तब ला के दिया है, तो इसलिए मेरे पास टाइम नहीं था। तो जब तक हमारे चावल बॉयल होते हैं तो चिकन जो है वो मैरिनेट थोड़ी देर के लिए हो जाएगा, 10-15 मिनट के लिए। तो पानी यहाँ पर बॉयल हो चुका है, तो अब मैं इसमें डालूँगी चावल मैंने इसमें डाल दिए हैं। और जब तक चावल बॉयल होते हैं तब तक हम अपने टमाटर वगैरह जो भी चीज़ें मुझे और काटनी है वो हम रेडी कर लेते हैं। देखिए जी हमारे चावल जो हैं, मैंने एक कनी चावलों की छोड़ी थी और ये चावल बहुत ही लंबा लंबा बनता है, बहुत अच्छा चावल है, मुझे बहुत अच्छा लगा ये चावल। अरोमा भी चावल अच्छा है और गाढ़ जो मैंने आपको दिखाया था वो भी चावल अच्छे हैं। तो इसकी बस एक कनी जो ये देखें ये हो गया है, तो अब मैं इसको ड्रेन करूँगी और फिर हम आते हैं अपनी बिरयानी के सालन की तरफ। तो नौफल को यहाँ पर भूख लग रही थी, वो बार बार नौफल आ रहे थे यमी यमी, तो मैंने सोचा पहले नौफल को फ्राइज़ बना देते हैं, उसके बाद हम अपने बिरयानी की तरफ चलते हैं। ये क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हो? नौफल इधर क्या कर रहे हो हैं? Girl, I'm enjoying. क्या ठंडा ठंडा कौन आ जा रही है भाई, enjoying. आ जा रही है। आइसक्रीम तो बनती है रात की।
अपनी किचन की तरफ। चिप्स जो हैं ये बन गए हैं, ये मैं उतारती हूँ और फिर हम अब बारी आती है जी सालन की। अब मैं बना रही हूँ सालन चिकन का। सबसे पहले मैंने ऑयल डाला, ऑयल को गर्म किया, उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया प्याज मैंने लिए थे 3 बड़े साइज़ के, और उसको अब मैं फ्राई कर रही हूँ। मैंने इसको गोल्डन ब्राउन करना है। तो गोल्डन ब्राउन करने के बाद इसमें मैं डालूँगी लहसुन अदरक का पेस्ट, और चावल हमारे बन चुके हैं, उसको मैंने ड्रेन कर लिया है और मैंने इसको बास्केट में डाल के रख दिए हैं ताकि उसका अच्छे से ना पानी निकलता रहे। और प्याज को मैंने फ्राई करने के बाद इसमें मैंने डाल दिया है लहसुन अदरक का पेस्ट। लहसुन अदरक का पेस्ट को अच्छे तरीके से आप भूनें ताकि उसकी जो स्मेल है वो निकल जाए, क्योंकि ये जो बाज़ारी लहसुन अदरक के पेस्ट होते हैं इनमें वो होती है ज़्यादा वो पता नहीं कुछ सिरका सा डाला होता है, ये क्या डाला होता है, उसकी स्मेल ना होती है, उसको ज़रा ज़्यादा भूनना पड़ता है। और घर में जो हम लोग बनाते हैं उसमें वो स्मेल नहीं होती क्योंकि वो घर का बना हुआ होता है। उसके बाद मैंने जी इसमें डाल दी है 4 अदद टमाटर। टमाटर क्योंकि बिरयानी में ज़्यादा डलते हैं, टमाटर मैंने डाल दिए। टमाटर डालने के बाद ज़रा सा मैंने इसमें डाला पानी, और मैंने ऊपर से ढक दिया था ताकि टमाटर जो है वो ज़रा से गल जाएँ। ढकना जो है वो मैंने 2 मिनट रख दिया था और टमाटर हमारे ज़रा से बैठ गए। उसके बाद हमने इसमें डाल दिया चिकन जो है मैंने इसको मैरिनेट करके रख दिया था। तकरीबन मैंने इसको कुछ आधा घंटा शायद मैंने इसको मैरिनेट कर दिया था। अब जब मैं इसको अच्छे तरीके से भूनूंगी, पानी मैंने इसमें ऐड नहीं करना क्योंकि एक तो टमाटर भी अपना पानी छोड़ते हैं, और मैंने चिकन को मैरिनेट किया था योगर्ट में, तो दही भी अपना पानी छोड़ता है, तो उसी पानी में ये गल जाएंगे। तो जी ऐसा है कि अब इसमें मैंने डाला सिर्फ 1 क्यूब डाला है। इसमें बिरयानी में जायका बहुत मज़े का आता है। और उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया ज़ीरा पाउडर। अब जो मैंने मसाला रख दिया था बिरयानी मसाला थोड़ा सा डाल दिया था मैरिनेशन में, और थोड़ा सा छोड़ दिया था, वो मैंने इसमें डाल दिया। और थोड़ा सा मैंने डाला इसमें नमक हस्ब ज़रूरत आप डालें, जितना आपका जो है वो आप बिरयानी बनाना चाह रहे हैं उस हिसाब से आप अपना नमक डालें। और सब चीज़ें डालने के बाद अब इसमें मैं अच्छे से चमचा हिलाऊंगी। और मैं बिरयानी में आलू भी पसंद करती हूँ, मैंने आलू भी काट के रखे हुए हैं। तो कुछ बिरयानी में आलू डालते हैं, कुछ नहीं डालते। मैं भी पहले नहीं डालती होती थी, लेकिन चिकन जो है वो मुझे पसंद नहीं है, मुझसे चिकन नहीं खाया जाता, तो इसलिए मैं ना अपने लिए आलू डाल देती हूँ बीच में, क्योंकि आलू का भी टेस्ट जो है वो मतलब बिरयानी मसाले में होकर तो बड़ा अच्छा सा उसका भी फ्लेवर आ जाता है। ये मैंने यहाँ पर डाला थोड़ा सा गरम मसाला, इसका भी बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। तो सारी चीज़ें मैंने ऐड कर दी हैं। अब क्या है जी, मैं अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स करके तो इसको धीमी आंच में ना मैं इसको छोड़ दूँगी, क्योंकि ये अपना पानी छोड़ेगा, दही भी छोड़ेगा, टमाटर भी छोड़ेंगे, तो उस पानी में हमारा जो है चिकन है वो गल जाएगा। तो ये देखें जी, जो चिकन का मसाला था जिसमें मैंने चिकन मैरिनेट किया था, वो साइडों से मैंने ना मसाला उतारने के लिए थोड़ा सा पानी डाला और उस पानी को मैंने बीच में ऐड कर दिया। तो ये इसी चीज़ों में ना ये गल जाएंगे। साथ अब मैं डाल रही हूँ, आप थोड़े से अगर आपको पसंद है, ये ऑप्शन है, ये अगर आपको पसंद है तो आप आलू बुखारे में डाल रही हूँ, मुझे बहुत पसंद है आलू बुखारे, जुनैद को भी अच्छे लगते हैं। तो मैंने आलू बुखारे जो है ना वो 1 मुट्ठी भर के मैंने आई थिंक मैंने 10 आलू बुखारे मैंने डाल दिए थे। तो अब इसको मैंने हल्की आंच पे दम पे रख दिया है। तो अब ये पकेगा, तो फिर उसके बाद मैं आपको इसकी शक्ल दिखाती हूँ। ये देखें जी, ये अब ऐसे हो गया है। मैंने चिकन को अच्छी तरीके से भून लिया था और उसने चिकन ने साइड से ऑयल भी छोड़ दिया है। इसका मतलब ये है कि ये चिकन जो है हमारा अच्छे से रेडी हो चुका है। अब हम इसकी दम लगाएंगे और उसके बाद हम अपना रायता जो है वो हम रेडी करते हैं। जी, बिरयानी को मैंने दम लगा दिया है और रायते के मैंने चीज़ें रेडी कर ली हैं। इसमें मैंने काटा है, प्याज काटा है और खीरे काटे हैं और टमाटर काटा है। तो ये चीज़ें काटने के बाद मैंने इसमें करूँगी, इसको मैंने आपस में मिक्स कर दिया है। उसके बाद मैं रायता किस तरह तैयार करती हूँ, मैंने लेना है एक बाउल, उसमें डालूँगी मैं योगर्ट और उसमें डालूँगी मैं क्या कहते हैं यम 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 दूध डालूँगी, क्योंकि बिल्कुल ही दही का आप रायता बना लें तो वो बड़ा ही ना थिक सा बनता है। जी, दही मैंने डाल दिया है और इसको अच्छे तरीके से फेंटने के बाद इसमें मैं डालूँगी दूध मैं इसलिए डालती हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा ना मतलब कि क्रीम की तरह बन जाता है, थोड़ा सा पतला बन जाता है। और फिर अगर इसमें आप डालें खीरे टमाटर ये 18 को डालें, वो भी अपना पानी छोड़ते हैं, तो ज़रा सा ना अच्छा मतलब बहुत थिक रायता अच्छा नहीं लगता, थोड़ा सा पतला अच्छा लगता है बिरयानी के ऊपर। तो यहाँ पर जी मैंने डाला नमक और थोड़ा सा डाला ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा डाला मैंने चाट मसाला
और मैं काली मिर्ची भी डालती हूँ, तो थोड़ी सी डाली है, देखिए जी मैंने काली मिर्च हो ज़्यादा डल गई। तो सारा कुछ डालने के बाद आप इसको अच्छे तरीके से आप इसको मिक्स करें और ये बड़े मज़े का ना बन जाता है रायता आपका। और इसको मैं आहिस्ता आहिस्ता करके मैं सारे चीज़ें जो हैं वो मैं इसमें डाल दूँगी। ये देखिए मैंने दूध डाला है, उसके बावजूद जो है वो थोड़ा सा ना थिक थिक बन रहा है। अगर आप बिल्कुल ही दही डाल देंगे, क्योंकि दही तो मैं पैकेट वाला यूज़ करती हूँ, मैं खुला दही इस्तेमाल नहीं करती, मुझे वो मतलब नहीं अच्छा लगता। चटनी बनानी हो या रायता बनाना हो या सालन में डालना हो, हम पैकेट वाला ही यूज़ करते हैं। तो खुला दही होता है कि उससे मतलब रायता खट्टा बनता है और मुझे नहीं पसंद, तो इसलिए मैं ये देखिए जी हमारा रायता हमारा रेडी हो गया है। बिरयानी हमारी दम पे लग चुकी है। जी खाएं। खैर अच्छी आ रही है वीडियो। सच्ची वाकई में मज़े किया। चलो शुक्र है भाई, पसंद आ गई बिरयानी। ये मेरे साथ में खानी है। ठीक है।